नमस्कार दोस्तों, आपका एसके रिपेयर सेक्शन में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? हम आशा करते हैं कि आप लोग अच्छे होंगे। तो ये लिपगार्ड का LG 1100 मॉडल इन्वर्टर है, जिसमें प्रॉब्लम ये आ रहा है कि बार बार चलते चलते ओवरलोड प्रॉब्लम आ जा रहा है। इसमें रुक कर चलते चलते इसमें ओवरलोड का प्रॉब्लम आ जाता है चलते चलते इन्वर्टर। तो दोस्तों, चलिए इसका सॉल्यूशन बहुत ही शानदार बताने वाले हैं, इंटरेस्टिंग और ट्रिक के साथ बताएंगे जो खुद से कर सकते हैं। चलिए इसको ओपन करते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं, फाइनली इस इन्वर्टर को ओपन कर चुके हैं, देख सकते हैं दोस्तों। और दोस्तों, इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, जो बताने वाला है वो भी ट्रिक के साथ बताएंगे। इसमें क्या प्रॉब्लम आता है, कहाँ से ये ओवरलोड का प्रॉब्लम आता है, जो इन्वर्टर को चलते चलते ओवरलोड हो जाता है। इस प्रॉब्लम को आज हम आपके सामने रखने वाले हैं कि आखिर कैसे ये प्रॉब्लम आता है और कहाँ से ये प्रॉब्लम आता है, किस वजह से ये प्रॉब्लम आता है। उस सॉल्यूशन को आज बताने वाले हैं आपको कि आप खुद से अपने घर पे ये सॉल्यूशन को आप प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मतलब कर सकते हैं। तो दोस्तों, आप हमारे वीडियो में लास्ट तक बने रहिए इस सॉल्यूशन को देखने और समझने के लिए, वो ट्रिक के साथ जो खुद से घर पे वैसा कर सकते हैं दोस्तों। और हमारे वीडियो में जो नए होंगे हमारे चैनल पे जो देख रहे होंगे, वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों, क्योंकि आपका सपोर्ट के बिना कुछ भी संभव नहीं है। आप सपोर्ट करते रहेंगे तो अच्छी वीडियो अच्छे ट्रिक के साथ आपका सॉल्यूशन आपके सामने प्रॉब्लम का सॉल्यूशन लाते रहेंगे कि आपको कहीं भी मैकेनिक के पास बनवाने के लिए नहीं जाना पड़ेगा। खुद से कभी रात बिरात ज़रूरत पड़े तो आप खुद से ठीक कर सकते हैं। ऐसा हम सॉल्यूशन बताने वाले हैं जो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो दोस्तों, ये देख सकते हैं, ये सेटिंग होता है, ये अनरीड पर हमेशा रहेगा। ये सेटिंग अनरीड पर नहीं रहेगा, ये हमेशा सेटिंग अनरीड पर रहेगा। और ये टी देख सकते हैं, ये हाई पर एच पर रहेगा, हाई चार्जिंग के लिए दोस्तों। तो ये सेटिंग रहा ये इस इन्वर्टर का, जो हमेशा ध्यान में रखना चाहिए, ऑन रीड पर रहना चाहिए दोस्तों, इस सेटिंग का जो का बटन है। तो दोस्तों देख सकते हैं, ये इन्वर्टर स्क्वायर वेव इन्वर्टर है, जिसमें देख सकते हैं, दिखाने की कोशिश करें और करीब से दोस्तों। थोड़ा कैमरे की प्रॉब्लम है, अच्छा कैमरा नहीं है, ब्लर हो जा रहा है दोस्तों, बहुत ही दिक्कत हो रही है। फिर भी आप लोगों के सामने ये सॉल्यूशन कैसे भी बनाकर आपको दिखाने वाला हैं। तो दोस्तों, पहले तो इसका सब वायर को चेक कर लेंगे, कहीं ढील ढाल नहीं रहना चाहिए, इस बात का प्रथम ध्यान रखना चाहिए हमको। चलिए दोस्तों, ये देख सकते हैं, ये यहाँ जैक लगा होता है, ये आउटपुट इनपुट का ये वायर का होता है। तो इसको भी देखते रहना चाहिए, देख लेना चाहिए कि कहीं वो आपस में सटा वटा नहीं ना है। तो चलिए दोस्तों, आप इस इन्वर्टर का जो प्रॉब्लम था उसका सॉल्यूशन आपको दिखाने और समझाएंगे खूब अच्छे तरीके से, जो खुद से घर पे ये सॉल्यूशन कर सकते हैं। दोस्तों, इस इन्वर्टर का जो प्रॉब्लम आता है, जो मेन प्रॉब्लम दिखाने ये इसको लाइट दिए इस बैटरी का। तो देख सकते हैं दोस्तों, इस इन्वर्टर का फ़ैन नहीं चल रहा है, देख सकते हैं ये फ़ैन इसको शुरू में चलना चाहिए जब, और स्पीड चलना चाहिए जब बैटरी का कनेक्शन देंगे। तो चलिए दोस्तों, इस फ़ैन को पहले इसको ठीक करते हैं। यदि फ़ैन कोई है, हालांकि घर पे तो किसी के पास फ़ैन नहीं रहेगा, तो चलिए दोस्तों, आज इस फ़ैन को भी दिखाने की कोशिश करेंगे कैसे फ़ैन को रिपेयर करते हैं। फ़ैन को रिपेयर करेंगे और दिखाएंगे कैसे रिपेयर होगा, बिना चेंज किए भी फ़ैन स्पीड चल सकता है। तो देख सकते हैं, इसको फाइनली अच्छे से इस फ़ैन को निकाल लेंगे बाहर।
देख सकते हैं दोस्तों, ये फ़ैन है और इस फ़ैन को निकाल लिए हैं और ये फ़ैन नहीं चल रहा है। और कोई फ़ैन चलता भी है तो जाम चलता है, स्पीड नहीं चलता है। तो दोस्तों ये देख सकते हैं, इसकी स्टिकर है, इस स्टिकर को पहले इसको काट लेंगे। देख सकते हैं इसको देख सकते हैं दोस्तों, ये यहाँ ये ओपन कर लिए। देख सकते हैं तो ये ऑयल है, या घर पे आपके पास सरसों का तेल होगा, ऑयल होगा, तो उस ऑयल का भी यूज करते हैं। तो दोस्तों इस ऑयल को इसके स्टिकर को निकालने के बाद बैक साइड में वो थोड़ा जो दिया है, ये इसमें 2 या 3 बूंद इस ऑयल को डाल देंगे। उसके बाद से क्या करेंगे दोस्तों, इसको चला लेंगे हाथ से कि ऑयल अंदर तक चला जाए। ये देख सकते हैं दोस्तों। चलिए दोस्तों, इसको ऑयल डाल दिए, अब इसके स्टिकर को चिपका लेंगे। और तो चलिए दोस्तों, इसको इन्वर्टर में फिट करते हैं इस फ़ैन को। देख सकते हैं। और एक बात का ध्यान रखना चाहिए, फ़ैन ये जो बैक साइड होता है हमेशा बाहर की साइड में रहेगा। ये फ़ैन की ये बैक साइड है, ये अगर आगे का साइड वो अंदर रहेगा, ये बैक साइड कभी भी बाहर की साइड में रहेगा, क्योंकि ये अंदर की गर्माहट को बाहर मतलब खींचता है। इसीलिए बैक साइड को कभी भी बाहर साइड में रखते हैं इस फ़ैन को। तो चलिए दोस्तों, ये देख सकते हैं फ़ैन को फाइनली इसको फिट कर लिए इन्वर्टर में। देख सकते हैं दोस्तों, फाइनली इसको अच्छे से ये फ़ैन अब चलेगा। ये बिल्कुल गारंटी है कि ये इन्वर्टर का फ़ैन ये चलता रहेगा और जल्दी ख़राब भी नहीं होगा दोस्तों। कभी भी फ़ैन नहीं चलेगा तो इसको ऐसे भी कर सकते हैं, अपने घर पे फ़ैन चलने लगेगा। तो हालांकि दोस्तों इस इन्वर्टर का स्विच काम नहीं कर रहा था दोस्तों, इस इन्वर्टर का स्विच भी काम नहीं कर रहा था। तो चलिए दोस्तों, आज स्विच का भी प्रॉब्लम दूर करने का उपाय बता रहे हैं। देख सकते हैं ये स्विच है जो काम करता नहीं है, ऑन ऑफ नहीं होता है कभी कभी। तो इस प्रॉब्लम को भी हम दूर करके दिखा रहे हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं, वो ऑयल लेंगे सरसों का और 2-3 बूंद इस पे भी डाल देंगे स्विच पे। फिर देख सकते हैं ये दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। ये स्विच देख सकते हैं, ये काम करना शुरू कर दिया। ये स्विच देख सकते हैं, ये काम कर रहा है। देख सकते हैं दोस्तों, स्विच काम कर रहा है। तो चलिए दोस्तों, इस स्विच का भी प्रॉब्लम हम दूर कर दिए। तो चलिए इसको कस लेते हैं। तो देख सकते हैं फाइनली हमने कस लिया। और ये वायर को देख सकते हैं, ढील डालना हो इसका भी ध्यान देंगे। उसके बाद से ही आगे करंट देंगे बैटरी का। देख सकते हैं ये बैटरी का माइनस का करंट दिए, उसके बाद से प्लस का करंट दिए बैटरी का। तो देख सकते हैं फाइनली इन्वर्टर में लाइट आ चुका है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, इसको ऑन ऑफ करके दिखाना। देख सकते हैं ये ऑन हो रहा है, अब स्विच भी काम कर रहा है अच्छे से। और ये देख सकते हैं बल्ब ग्लो कर आउटपुट दे रहा है। तो चलिए दोस्तों, इस इन्वर्टर का चार्जिंग प्रॉब्लम भी मतलब चार्जिंग भी चेक करके देख लेंगे, ये चार्जिंग कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो देख सकते हैं ये AC करंट दिया मैंने, सोलर लगल बा। तो ये देख सकते हैं ये मेंस ले चुका है और चार्जिंग भी कर रहा है फाइनली दोस्तों। तो दोस्तों इस प्रॉब्लम जो ओवरलोड का आता है बार बार रुक कर कभी कभी, तो इस फ़ैन के वजह से ही आता है ज़्यादातर। देख सकते हैं फ़ैन भी चल रहा है स्पीड। तो दोस्तों हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और मेरे चैनल पर जो भी होंगे वो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों, और अपने छोटे भाई का सपोर्ट कीजिए। जय हिंद दोस्तों, अगले वीडियो में मिलते हैं फिर।